तो हाय दोस्तों, वेलकम टू बैक माय चैनल। तो जैसे कि आप लोग मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि यहाँ पे ये मेरा पूरा सेटअप है, जहाँ पर मैं मीशो प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करती हूँ, रिव्यू देती हूँ। तो ये मेरा पूरा सेटअप है और ये जो आपको प्रोडक्ट दिख रहे हैं, बॉक्स दिख रहे हैं ना, ये सारे मुझको अभी ओपन करने हैं। तो अगर आपको ये सारे अनबॉक्सिंग वीडियो देखने हैं तो प्लीज़ मेरे दूसरे चैनल पे जाके आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। और प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, अगर आपको पसंद आए तो आप वहाँ मतलब कि अगर आपको पसंद आते हैं वीडियो तो आप सब्सक्राइब कर देना और लाइक शेयर कमेंट तो वैसे भी आपको करना ही करना है, ठीक है। तो ये है मेरा छोटा सा सेटअप और ये चीज़ मैंने अभी स्टार्ट की है, ज़्यादा दिन नहीं हुए। और वो जो आप लोग पोस्टर देख रहे हैं वो तो मेरा हैंडमेड ही बनाया हुआ है। बाकी जो है ये सारे मैंने सस्ता मद्दा लेकर मैंने सेटअप तैयार कर लिया है, ठीक है। तो अगर आपको देखना हो तो मुझे कमेंट ज़रूर कर देना। बाय।